ये पुलिस वाला इस लड़की की जीव क्यों काट रहा है? पूरी सच्चाई जानकर तो आपके होश उड़ जाएंगे। दरअसल ये लड़की आज ही अपने बाप को जिंदा जलाकर आई थी और ये बात इसके पड़ोसी को पता चल जाती है। फिर इसका पड़ोसी पुलिस स्टेशन जाकर कंप्लेंट कर देता है और फिर पुलिस लड़की से बहुत पूछताछ करती है, लेकिन लड़की अपना मुंह नहीं खोलती है। तभी पुलिस वाले इस लड़की की जीभ काटने लगते हैं और देखते ही देखते पुलिस वाले इस लड़की की जीभ काट देते हैं, क्योंकि पुलिस वालों को पता चल जाता है इस लड़की ने ही अपने बाप का मर्डर किया है। इस पुलिस वालों के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है और कमेंट में लाल दिल जरूर भेज कर जाना।